सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं। सर्दियाँ शुरू होते ही अक्सर लोगों को नज़ला ज़ुकाम और खांसी का मसला शुरू हो जाता है। जिन लोगों को सांस का मसला है उनके लिए तो सर्दियाँ बहुत ही तकलीफ़देह होती हैं, सांस लेने की में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। तो इसके लिए आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त किस्म की रेमेडी लेके आई हूँ, कहवे की रेमेडी लेके आई हूँ। ये ब्राज़ीलियन पेपर का प्लांट है। वैसे तो इस पौधे की बहुत ज़्यादा ख़ुसूसियात हैं, लेकिन नज़ला ज़ुकाम और सांस के मसले के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये बहुत ही आसानी से घर पर लगने वाला भी पौधा है। आप चाहें तो इसे घर पर भी लगा सकते हैं, नहीं तो नर्सरी से जाकर इसके पत्ते ले सकते हैं। यहाँ पर 4 से 5 मैंने ताज़ा पत्ते लिए हैं। आप चाहें तो पत्ते खुश्क कर कर रख सकते हैं और इस तरीके से पूरी सर्दियों में आप आसानी से इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर मैंने 2 कप पानी लिया है। 2 कप पानी में 4 से 5 पत्ते डाले हैं और एक दालचीनी का टुकड़ा डाला है। 10 से 15 मिनट के लिए हल्की आंच पर मैंने इसको पकाना है। गोल्डन ब्राउन कलर का ये कहवा हमारा बनकर तैयार होता है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने इसमें थोड़ा-सा फ्लेवर ऐड करना है तो आप इसमें थोड़े से नींबू के कतरे और शहद भी डाल सकते हैं। इससे इसका ज़ायका मज़ीद मज़ेदार हो जाता है और इस कहवे की अफ़ादियत भी बढ़ जाती है। तो इन सर्दियों में इस रेमेडी को ज़रूर इस्तेमाल करें। आपने इस कहवे को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना, बस सिर्फ़ हफ़्ते में 2 बार ही आपने इसको इस्तेमाल करना है।